इस बेल को मजबूत चढ़ने वाला कहते हैं। दरवाजे तक पहुंचते ही आपका घर सबसे अलग दिखेगा। यह एक चढ़ने वाला गुलाब है। खिलने पर यह फूलों की शानदार दीवार बनाता है जो पारंपरिक गुलाबों से ज्यादा सुंदर होती है और इसकी खुशबू आपके इत्र से भी बेहतर हो सकती है। कुछ ही महीनों में फूलों की शानदार दीवार होगी। ये गुलाब रंगीन और मजबूत है, बर्फ से नहीं डरता और धूप में भी खुश रहता है। बीज कई रंगों में आते हैं। ये प्रकृति का तोहफा है। ये बिना मेहनत के हर साल खिलेगा। अपने बीज अभी लें, लिंक नीचे है।